गुड इवनिंग गाइस, वेलकम बैक माय चैनल। आई होप आप अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए वाइट बार। इसका सॉलो वीडियो होगा। ओके गाइस, जितना हो सके उतना ही करूँगी, ज़्यादा लिखूँगी भी नहीं, आप देख लेना। ओके, गेट स्टार्ट। ये बेस पार्ट है।
ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कीजिए। ओके बाय।